दोस्तों दरवाजे की इस तरफ इतना सारा खाना और दूसरी तरफ इतने सारे कुत्तों को देखकर आपको लग रहा होगा कि जैसे ही दरवाजा खुलेगा ये सारे कुत्ते इस खाने पर टूट पड़ेंगे। लेकिन यह क्या, जैसे ही दरवाजे को खोला जाता है आगे आने की बजाय ये कुत्ते पीछे की ओर जाने लगते हैं। देखते ही देखते ये सारे डॉग्स पीछे जाते हैं और एक लाइन में लग जाते हैं। इनका ट्रेनर इसके आगे रहता है और सारे डॉग्स इसके पीछे पीछे आते हैं। ये सारे डॉग्स पूरी तरह डिसिप्लिन में होते हैं। कोई भी एक डॉग अपने मालिक से आगे नहीं निकलता। भले ही सामने इतना सारा खाना क्यों न हो, लेकिन किसी की हिम्मत नहीं होती कि वो आगे जाकर इस खाने को खाए। दोस्तों मैं सच बता रहा हूँ, मैंने जिंदगी में पहली बार डॉग्स को अपने ऊपर इतना कंट्रोल करते हुए देखा है। इन सभी को लाइन में लगाकर जब यह व्यक्ति इशारा करता है तो ये सभी इस खाने पर टूट पड़ते हैं। दोस्तों क्या आपने इससे पहले कभी इतने सारे डॉग्स को एक साथ डिसिप्लिन में देखा है? और आप अपने पेट एनिमल को किस तरह ट्रेनिंग देते हैं कमेंट में जरूर बताइएगा।